फूफा जी आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर फूफा, कोई आपको दिल से याद कर रहे हैं, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर फूफा, किसी को आपसे बहुत जरूरी बात करना है, प्लीज कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर फूफा जी कहाँ पे हो आप? आपसे किसी को बहुत ही जरूरी काम पड़ गया है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा समय निकाल कर जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। फूफा जी प्लीज पिक अप द कॉल।